तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। और यार इस व्लॉग में आज मैं बताने जा रहा हूँ यार, जो मेरी बाइक है ना मीटियोर, ये दिक्कत थोड़ी सी, वो मैं जो लास्ट टाइम मार कर आया था, वो दिल्ली टू देहरादून वाला जो एक्सप्रेस वे था उस पर गया था मैं ट्रिप पे। वहाँ से जब मैं आया था ना, तो वो क्या हुआ था, जब मैंने अंदर खड़ी करी ना, तो उसमें वो है ना कुछ आवाज़ कर रही है, अननोइंग आवाज़ है। यानी कि अगर मैं गाड़ी को ऑफ करके जो हैंडल उसका पुश करता हूँ ना, नीचे दबाता हूँ, तो वो आवाज़ नहीं आती है। जब स्टार्ट करके दबाता हूँ ना, तो आवाज़ आ रही है किच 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 की। तो यार उसी को दिखलाने आज हम चलते हैं। ब्रदर इन लॉ हैं, ठीक है जी, तो पहले उनके पास चलते हैं, देखते हैं क्या बताते हैं वो। चलो ठीक है, नीचे मिलते हैं आपसे गाड़ी निकल के। तो यार इसके अगले शोकर के आसपास से कहीं से आवाज़ आ रही है, जो स्टार्ट करने पे आती है, बंद गाड़ी पे नहीं आ रही है। हाँ जी, तो गाइस हम आ चुके हैं जफराबाद मेट्रो स्टेशन। इसके नीचे से अब हमें लेना है लेफ़्ट, और लेफ़्ट लेने के बाद हम जाएंगे शाहदरा की तरफ। और शाहदरा में जो श्यामलाल कॉलेज है उससे थोड़ा सा आगे जाके, जिसको कैशिफ चौक बोलते हैं, वहाँ से ले लेंगे अंदर लेफ़्ट हैंड पे, जहाँ है बिहारी कॉलोनी। भाई बोलने का उसका नाम बिहारी कॉलोनी है, बट ऐसा कुछ नहीं कि वहाँ ज़्यादा बिहारी रहते होंगे। तो यार उनकी, यानी कि हमारे जी की वहाँ पर बहुत पुरानी है दुकान, मोटरसाइकिल स्कूटर वगैरह, यानी कि टू व्हीलर के मैकेनिक है वो, बहुत पुराने वाले। ये आ गए हम नवीन शाहदरा। और भाई देखो, ये वाला स्कूल देख रहे हो आप, नगर निगम प्रतिभा विकास स्कूल। तो गाइस ये वाला स्कूल था हमारा लाइफ का पहला स्कूल, जिसमें मैं फ़र्स्ट क्लास आया था। और भाई मेरी ज़िंदगी के 4 से 5 साल यहाँ कटे हैं, क्योंकि ये सिर्फ 5th क्लास तक ही था। पर भाई इसके बाद जो था, हम चले गए थे गांधी मेमोरियल, और यहाँ से थोड़ी ही दूरी पे उल्टे हाथ पे एक कट अंदर जा रहा होगा, जो कि जाता है बिहारी कॉलोनी अंदर की साइड। चुके हैं बिहारी कॉलोनी के अंदर। और भाई लग रहा है बंद है, नहीं बंद नहीं है। और वो रही हमारे जीजा जी की मैकेनिक शॉप, और हम देखते हैं ये क्या कर रहे हैं। बड़े दिनों बाद। तो भाई वो जो बैठे हैं गमछा डाल के गले में, वो है अपने जीजा जी, वो बैठे। इधर आओ, इधर समझ में आए तो। इसमें ना एक अजीब सी आवाज़ आ रही है, देखना आगे की तरफ से ना, अभी नहीं आएगी, नहीं आ रही। अब ये नहीं पता आगे की तरफ से आ रही है कहाँ से आ रही है। अब स्टार्ट करो ना इसे, देखो अब आएगी, नहीं आ रही। पहले तो आ रही थी, सही है। भाई थोड़े सो गए ना, थोड़े लूज हो गए हैं, बाकी सब सही है। चली कहाँ है, अभी सही लूज हो गए। हाँ, मैं अभी वहाँ से आया था ना, अभी मैं वहाँ से आया था बागपत की तरफ से, 2-3 दिन हो गए। तो जब घर में आके मैंने अंदर खड़ी करी ना, जब खड़ी करी ना, तो बंद होने पे तो नहीं आ रही थी आवाज़, ऐसे हिलाने पे। चालू करके ऐसे करके दबा रहा था ना, तो खच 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 की आवाज़ आ रही थी। हाँ, तो चालू करने पे आ रही है, खड़ी गाड़ी पे नहीं आ रही ना, वैसे ही नहीं आ रही ना बंद गाड़ी पे। देखो अब नहीं आ रही ना, ये हल्की सी आई, नहीं आ रही। अब देखो चालू करके देखो, या तो यहाँ शोर ज़्यादा है, वहाँ हॉल में अंदर था ना मैं। अभी देखना, रुक जाओ, नहीं आ रही, नहीं आ रही फिर तो वहाँ हॉल में बंद है ना बिल्कुल, इसलिए आवाज़ गूंज रही होगी। घर से यार, तो मैंने कहा चलो इसे एक बार ही नज़र डलवा दूँ। इसके शीशे है ना साले, हिलते हिलते नीचे हो जाते हैं, टाइट भी हो जाते हैं क्या किसे? इनका टाइट का कोई ऑप्शन नहीं है। यहीं खड़ी कर दूँ क्या? तो भाई जैसा कि मैं यहाँ पर आया था अपनी गाड़ी चेक कराना है, यहाँ पर गाड़ी में शोकर में कोई दिक्कत नहीं है, मेरा सिर्फ वहम था। अब मैं निकलता हूँ दोबारा से अपने घर की तरफ।